हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप पबजी मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। नीचे एडवांस का ऑप्शन होगा, वहाँ पे जाना है। उसके बाद नीचे होगा प्राइवेट डीएनएस, इस पर क्लिक करके सिंपली आपको प्राइवेट डीएनएस प्रोवाइडर होस्ट नेम पे टिक करके यहाँ नीचे लिख देना है dns.google स्मॉल में। उसके बाद आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको पबजी को फिर से रिस्टार्ट करना है। मिनिमाइज से हटा के रिस्टार्ट करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका साउंड जो है वो परफेक्टली वर्क करता है। थैंक यू।